लगा जिसमें मैं आप लोग को लबाट का खाऊंगा नीला कलर का जो मुझे बहुत पसंद है। लबाट का चल हेलो फैन, मैं आ गया स्कूल से। हेलो फैन, मैं लेके आया हूँ आपके लिए एक और वीडियो। जैसा मैं घर बताया था मेरे लोगों में अफसोस वाले, मैं अपना लबाट कार दिखाऊंगा। ये लबाट कार चला के दिखाऊंगा। जो मैं पहले कॉलेज में जो रंग है वो ये मेरा फेवरेट है। नो! अब मैं इसे आप लोगों को चला के दिखाऊंगा। ये है इसका बटन, ये ढक्कन खोल तो मेरे पापा ने इसे चिपकाया है। कैसा लगा ये लबाट का? अच्छा ना, कमेंट में बताना। तो मैं तो इसे बता दिया, अब इसे लग दे देंगे। आज बहुत दिन के बाद रायगढ़ में बारिश हुई है। पहले तो इतना गर्मी था कि मैं अपने नानी घर चला गया था। आप लोगों की तरफ बारिश हुई है कि नहीं, कमेंट में बताना। मेरा वीडियो लोगों को कैसा लगा बताना। 5th सितंबर टीचर्स डे है याद है ना आप लोगों को, या मैं ही बताऊं? पर मैं कार्ड दिखाऊंगा आप लोगों को जो मैं अपने टीचर्स के लिए बनाऊंगा। आज लोग स्कूल में 5 मस्ती किए। आज लोगों को टीचर खिलाने थे लेकिन बारिश हो गया, मजा किलकिला हो गया, लेकिन अच्छा है। गर्मी बहुत था, अभी भी मौसम काला हो रहा है। देखो बादल की तरफ। चलो गाइस, सब चलते हैं, मौसम बिगड़ रहा है। आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय